जैश्री महांकाल जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है आपका अभार है और यदि अभी तक आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ये चैनल से आपने ही जुड़े हैं मैं आपसे निवेदन करना चाहता ह हो कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए चैनल से जुड़ जाए तकि आपको हमेशा सही और सठीक जैनकरी मिलती रहे हम इस टूड़े में बात करने वाले हैं जूट की हार होगी जो एकती गलत होगा उसकी हार होगी चाहे कोई भी क्यों नहीं इसलिए हमेशा सच का साथ सच की बात करें और उन लोगों का सपोर्ट करें जो सही के साथ है क्योंकि सच जो है। हो साथ्सवत सत्य है सच के साथ ईश्वर है कि इस बात को हमेशा अपने दिमाग में आप बिटाके रखें जुटकी कभी जीत नहीं होगी, वो हमेशा हारेगा, क्योंकि आज का जो दोर चल रहा है, उसमें बहुत से लोगों को ऐसा लगता है, कि इमानदार लोगों की अच्छे लोगों की वेल्यू नहीं है, देखिए जब अच्छा आदमी कोई काम करेगा, तो बड़ा काम करेगा, वो किसी विक् बोले बाले लोग हैं, और हम डर जाते हैं, इस बात को लेकर कि कौन परिशान होगा, या क्या चीज़ी होगी, और हम पीछ रड़ जाते हैं, लेकिन सच तो सच है दोस्तो, जो सासवत है, जो सही है, और जिसके माइने भी जो है वो अलग है, तो हमेशा सच के साथ रहें, जोट ना बोले, कोशिश ये करें, क्योंकि सच बोलने से इश्वर को आप साक्षी मान रहे हैं, जोट ना बोले, हमेशा इश्वर का नाम जब तब करते रहें, क्योंकि दोस्तों इसलिए मैं बात किरूँ कि अगर किसी भी तरह आपको इसा लग रहा है, तो ये गल जोट की हार होगी, और सच हमेशा जीतेगा, ये और पॉइंट ये बड़ी बात है, सच्चे लोगों के साथ इश्वर होता है, जिस बात लगता है, लेकिन सोचने आपको बहुत बढ़ा है, पर्मानेंट इलाज होता है, वो जोटे लोग जो हैं, वो ब्रह्म में जीते हैं और मैं ब्रह्म में जीने से आपको इंकार करना चाहता हूँ, कि आप किसी भी ब्रह्म में ना जीए, सच में जीए, सासवत सच में जीए, क्योंकि सच अपने आप में महान है, इसलिए सच का साथ दे दोस्तों, क्योंकि सच सासवत है, अब इसमें एक बात यह है कि बहुत स से दोखा कर रहे हैं अगर हम सच का साथ नहीं देते हैं तो यह थोड़ी यूनीक बात है थी कुछ-कुछ कोटी के लोगों के लिए एक कोड़ वाली बात है थी कुछ लोगों को समझ आई होगी नहीं आई होगी लेकिन जो भी हो बलूर बताये अगी आपको वीडियो अच्छा लगा हो जानकर यह अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दियेगा अपने दोस्तों साय शेयर कर कमेंट्स पे अपनी राई जरूरी के जैए श्रीमागा